नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं ज़ीटेक सिरप के बारे में, जो कि डॉक्टर रेड्डी द्वारा बनाया जाता है। अगर इसकी सॉल्ट की बात करें तो सिट्राजिन 5 mg होते हैं, जो कि एक एंटी एलर्जी ड्रग है। अगर इसकी इस्तेमाल करें बच्चे को रैसेस, ईचिंग या रनिंग नोज या सर्दी। अगर इसकी डोसेस की बात करें, रात में ही हमेशा डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर डोज की बात करें तो डॉक्टर की सलाह से ही डोज ले। ऐसे ही मेडिसिन और ज्ञान के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।